झांसी जाने की बोलकर घर से निकला व्यक्ति, रेलवे ट्रैक पर मिला मृत, पुलिस जांच में जुटी। झांसी के पूंछ थाना क्षेत्र में रेलवे लाइन पर 45 वर्षीय व्यक्ति का शव मिलने से हड़कंप मच गया। घटना की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज जांच में जुटी है। जानकारी के अनुसार बताया गया है कि पूंछ थाना क्षेत्र के ग्राम सिरसा निवासी 45 वर्षीय अमर सिंह पुत्र चंद्रभान अपने घर से झांसी की कहकर निकला था, लेकिन कुछ ही समय बाद पूंछ थाना क्षेत्र में पहाड़ गांव रेलवे क्रॉसिंग के पास एक अज्ञात रेलवे ट्रैक पर शव मिलने से यह खबर आग की तरह पूरे क्षेत्र में फैल गई। जब सिरसा निवासी कुछ लोगों ने शव को देखा तो उसकी पहचान अमर सिंह पुत्र चंद्रभान के रूप में की गई। फिलहाल मौके पर पहुंची पुलिस मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज जाँच में जुट गयी। दादा क्या नाम है आपका? चंद्रभान। ये घटना कैसे हुई दादा? झांसी जा रहा हूँ। अच्छा, आपको कैसे पता चला? हाँ, मैं तो साहब प्रधान जी को फोन पहुँचो गाँव में बाकी कारण फिर हमारे में भगी। कोई बातचीत हुई क्या घर पे? लड़ाई दंगा? नहीं साहब, कोई बातचीत नहीं भाई। हाँ। झांसी की क्या निकले हैं घर से। क्या बजे? अब शाम 4 बजे के आसपास की बात है। 4 साढ़े 3 बजे।